लेकिन ऐन वक्त पे वो क्या गोलियां चली तुम लोगों पे? अरे नहीं रे वो अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। बहुत अच्छा लगता है, मतलब इट्स स्पेशल अक्रॉस द कंट्री टू शूट। क्या बात है सर। सो अर्जुन श्रद्धा तूने बोला क्या बात है? हो अंडरवर्ल्ड में जिक्र आया रां के नाम का। गाड़ी स्टार्ट कर।